दुनिया के ऐसे जानवर जो कि अलग अलग देशों में खत्म होने की कगार पे है। पहले बात करते हैं अपने भारत के बारे में। वैसे तो भारत में 24 ही चीता है जो कि 2022 में साउथ अफ्रीका से लाए गए थे, लेकिन सिर्फ भारत में 120 ग्रेट इंडियन बास्टर्ड ही बचे हैं जो कि खत्म होने की कगार पे है। नंबर 2 पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान। पाकिस्तान में हिमालय ब्राउन बियर जो कि 200 ही बचे हैं, खत्म होने की कगार पे है। नंबर 3 साडा मित्र रसिया। रसिया में स्नो लेपर्ड की संख्या सिर्फ 80 ही बची है जो कि खत्म होने की बहुत ज्यादा कगार पे है। नंबर 4 कोरोना के पिताजी चाइना। चाइना में चाइनीज स्वाला सिर्फ 700 ही बचे हैं और इसके बाद व्हाइट पांडा जो कि सिर्फ 1500 ही बचे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।